हेलो दोस्तों, तो कैसे हो आप सभी। उम्मीद है कि आप सभी एकदम बढ़िया होंगे। आज के इस वीडियो में हम इस लकड़ी का यूज़ करके एक बढ़िया सा शोल्डरिंग आयरन बनाएंगे। जी हाँ, मैंने लकड़ी को कुछ इस तरीके से एकदम बढ़िया से फिनिशिंग दे दिया हो जिससे हमें पकड़ने में वगैरह फील आए कि हमने शोल्डरिंग आयरन ही बनाया है। तो चलिए फटाफट अभी इसके आगे का काम करते हैं। तो इस तरीके का 35 वॉट का हीटिंग एलिमेंट हमें लेना है। ये मुझे मार्केट से मैंने ऑनलाइन ख़रीदा जो मुझे 25 रुपये का मिला, और आप भी इसे ख़रीद सकते हैं। मैंने इसको मेकर बाज़ार की वेबसाइट से ख़रीदा है। इसमें काफ़ी अच्छे अच्छे जो है सामान आपको मिल जाएंगे इलेक्ट्रिक्स के, वो भी सस्ते दाम में। आप चाहो तो ऑनलाइन भी ऑर्डर कर सकते हो, मतलब सीधा कैश ऑन डिलीवरी, और प्रीपेड भी, मतलब ऑनलाइन पे करके फिर आपके घर में वो डिलीवरी देंगे। वैसे भी आप कर सकते हो, तो आप ले सकते हो। बाकी यहाँ पर हम इसके जो वायर है अंदर से डालने के लिए इसके दोनों इसमें मैंने दो अलग अलग होल किए हैं जिससे लकड़ी में, और दोनों अलग अलग वायर हम अलग जगह से निकालेंगे। तो कुछ इस तरीके से हमें वायर को निकाल लेनी है। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, क्योंकि हम ऐसे वीडियोस बनाते हैं, काफ़ी मेहनत लगती है, आपको इन्फॉर्मेशन हम देते हैं, लेकिन आप सब्सक्राइब नहीं करते तो हमारा जो मोटिवेशन है वो कम हो जाता है। तो आप ज़रा सा सब्सक्राइब करके वो वीडियो को लाइक करके आप ज़रा सा एक कमेंट भी कर देंगे तो हमें अच्छा लगता है। तो चलिए फटाफट ये काम निपटा लेते हैं। इतना काम हो जाने के बाद हम एक फाइबर स्लिप लेंगे जो कि मतलब हीट को अपने अंदर ले लेता है, जलता नहीं है। तो इसको हम छोटा सा कट कर लेंगे बीच में से। कट करने के बाद इसकी कुछ इस तरीके से पीस हो जाएगा पतला सा। तो इसको हमने यहाँ पर जो ये हीटिंग एलिमेंट है इसके नीचे हमें डालना है, जिससे कि क्या होगा ना, ये लकड़ी जो है इस हीटिंग एलिमेंट के हीट से जलेगी नहीं। तो हमारा जो शोल्डरिंग आयरन है वो अच्छा लॉन्ग लाइफ चलता रहेगा। तो इसको मैं यहाँ से अभी फोल्ड भी कर दूंगा कि डबल यहाँ पर हो जाएगा, तो मतलब जलेगा नहीं। इतना हो जाने के बाद एक लोहे की पत्ती हमें काट लेना है, जो कि मैंने राउंड शेप में उसके दोनों बाजू में, दोनों कोने में होल कर दिया हो, और इस तरीके से हमें इसके ऊपर लगा लेना है। तो इससे क्या होगा ना, मैंने हीटिंग एलिमेंट जो है वो सट के रहेगा, एक जगह टिका हुआ रहेगा। तो इसको मैं दोनों जगह, दोनों साइड से स्क्रू जो है लगा करके एकदम टाइट कर दूंगा।